Can we have the amazing trailer once again? We've had a lot of people who... Okay, one last question, please. Hi guys, congratulations. The trailer looks amazing. This is Priyanka from Social Ketchup. And my question is that, like Harleen mentioned, you know, self-recovery and self-love, it's a long process. But when you go through a heartbreak, what helps you cheer yourself up? Or when you're heartbroken, what, you know, helps you get... Who's this question directed to? The cast. Yes, please. And you. And me. We'd love to hear it from you as well. Like, sorry, can you just come again with the question? When you go through a heartbreak, what is that one thing, you know, that helps you get through it or get, I don't know. Now when I look back, I think hum sabke saath hota hai, you know. When I was a teenager, tab, you know, bahut si cheeze hui hai zindagi mein. और बहुत ही क्लीशेड क्लासिकल हिंदुस्तानी इंडियन लड़के की तरह मैं गाने लगा के भी रोया हूँ और आज व्हेन आई लुक बैक एट दोज डेज मुझे खुद पे हंसी आती है. आई थिंक यू आर ऑलवेज अ बेटर वर्जन ऑफ योर सेल्फ यू नो टुमारो देन यू वर यस्टरडे. तो आई थिंक वो एक प्रोग्रेशन है, जनरल प्रोग्रेशन है. मैंने भी वो सारी चीज़ें की जिंदगी में जो एक हर आम आदमी ने की, हर आम लड़के ने की है. तो कुछ ऐसे यूनिक नहीं सुनने को मिलेगा आपको मेरी कहानी में. What helps you get through a breakup? I unfortunately cry like Sameera. What helps me honestly is meditation. I have a very strong support system in my family and friends. My parents are here. My brother is here. They've been through it all with me. So yeah, that really helps. And then some great friends like Ekta and yeah, and then work. Ekta ma'am, how are you? I was a task. So what helps me in a heartbreak is, of course, mostly it's Harleen sitting in front of me, eating lots of chocolate, discussing broken people. But I think great support system, great friends, my gang, my wingmen, they help in a broken heart. And most importantly, what helps you most is realization. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for your questions. We'd now wind this up. But we'd like to watch the trailer one more time. Broken but Beautiful Season 2. What a beautiful trailer to watch. Let's watch the trailer before we all go. सबसे पहले तो लोगों का धन्यवाद कहना चाहेंगे कि सीज़न वन में इतना प्यार दिया सबने. सीज़न टू में क्या नया देखने मिलेगा? वीर और समीरा की जो कहानी लास्ट सीज़न में ख़त्म हुई थी उसके आगे हमने कंटिन्यूएशन किया है. द टाइम लाइन इज स्टिल द सेम. यू विल सी अ लॉट मोर ऑफ रोमांस दिस सीज़न. You will see a lot more of heartbreaks also. You will see a lot of pain. You will see a lot of things jo I think rozmarra ki zindagi mein aap aur main hum sab in cheezon se connect karte hain jinko hum khud jante hain, jo cheezon ko humne mehsoos kiya hai is baar hum wo mehsoos karenge sab hopefully. And we are just keeping our fingers crossed. Aur jin logon ne bhi itna pyar diya hai hame, wo dobara aaye hamara season dekhe and they give us their valuable feedbacks. जैसे कि विक्रांत ने कहा, सबसे पहले थैंक यू टू एवरीवन जिन्होंने इतना सारा प्यार दिया और आप ही की वजह से हम सीज़न टू लेकर आ रहे हैं. तो बहुत सारे अमेजिंग गाने लेकर आ रहे हैं और आई थिंक जो नया है सीज़न में, जैसे विक्रांत ने कहा कि एक पॉइंट पर विक्रांत और समीरा की, वीर और समीरा की स्टोरी ख़त्म हुई थी, वहाँ से कैसे आगे बढ़े. हील तो हो चुके बट हील होने के बाद क्या वो पूरी तरह से हील हुए, क्या कुछ क्रैक्स अभी भी है कहीं? ये दोनों अपनी ज़िंदगी में आगे तो निकल जाते हैं पर कैसे वो क्रैक्स कॉम्प्लेक्सिटीज़ पैदा करते हैं और कैसे वो अपनी लाइफ उससे आगे फिगर आउट करते हैं, आई थिंक सीज़न टू में आप ये देखेंगे. और वीर और समीरा फाइनली मिलते हैं या नहीं ये आपको पता लगेगा सीज़न टू में. सो ज़रूर देखिएगा. जी देखिए, हमें ये कहीं ना कहीं जिस हिसाब से सीज़न वन हमने एंड किया था, ये एक चीज़ एट द बैक ऑफ आर हेड्स तो थी कि हम सीज़न टू कुछ करेंगे. कब करेंगे वो आइडिया नहीं था बिकॉज उसके बाद सब अपनी अपनी जिंदगियों में बिजी हो गए. बट वन आफ्टरनून एकता कॉल्ड मी एंड शी सेड यू नो दिस इज़ व्हाट आई थिंक
we have in our minds, and this is what I very strongly feel for, or I think हमें ये करना चाहिए. और जब उन्होंने मुझे बताया, एक gist दिया as to कि हम क्या plan कर रहे हैं, it really took my heart away, क्योंकि you know I am very confident of the fact जो हमने season 2 में दिखाया है वो मेरे साथ तो ज़िंदगी में हुआ है. हम सब का दिल टूटा है, हम सब ने प्यार किया है, हम सब ने शिद्दत से भी प्यार किया है, हमें यू नो वाला भी प्यार किया है. लाइक सारी चीज़ें हम अपनी एक ज़िंदगी में एक्सपीरियंस कर लेते हैं. ये बहुत ही जेनेरिक तरीका है मेरे ख्याल से हर इंसान का इस दुनिया में रहने का. तो वो रिलेटिबिलिटी क्वेश्चन जो थी, जो रिलेटिबिलिटी क्वेश्चन था, दैट रियली टुक माई हार्ट अवे. एंड आई वॉन्टेड टू से दिस स्टोरी, आई वॉन्टेड टू रीच आउट टू पीपल हु यू नो सॉर्ट ऑफ हैव फेल्ट दैट वे, जिनको कहीं ना कहीं आज एक रिश्ते को वो इतनी अहमियत दे देते हैं कि वो कहीं ना कहीं अकेले बैठ के ये सोचते हैं कि मेरी ज़िंदगी में उस रिश्ते उस इंसान के अलावा कोई है नहीं. एंड देर इज़ मच मोर टू लाइफ. यू नो वीर का एक अलग पर्स्पेक्टिव है, हरलीन विल बी फार मोर इक्विप्ड टू गिव यू अनदर साइड ऑफ द स्टोरी. तो मेरा ये पर्स्पेक्टिव था कि यू नो ये कहानी हमें लोगों तक पहुँचनी चाहिए. मैं शहर का हूँ, मैं बॉम्बे में रहा हूँ पूरी ज़िंदगी, इट्स एन अर्बन लव स्टोरी. एंड जो हमारे डायनामिक्स होते हैं यहाँ पर वो बहुत ही थोड़े से अजीब से होते हैं. यहाँ पे सब अपनी ज़िंदगी में इतने मसरूफ़ होते हैं कि पड़ोसी कौन है आपको महीनों महीनों तक पता नहीं चलता. एंड इतनी भीड़ में रहने के बावजूद आप अकेले हैं, वो हम कहीं ना कहीं इस कहानी से दिखाना चाह रहे थे. आप दोनों अपने कैरेक्टर से कितना रिलेट कर पाए ये जानना चाहूँगी. आई थिंक मैं तो पूरी तरह से रिलेट करती हूँ अपने कैरेक्टर से, बिकॉज लाइक विक्रांत सेड, हम सब इस दौर के थ्रू गुजर चुके हैं, सबका हार्ट ब्रेक हो चुका है. तो हर किसी ने लाइफ में, जब आप उतने वाइज नहीं होते तो आपको लगता है कि ये रिलेशनशिप मेरा सब कुछ है. तो तब वो सीज़न 1 की समीरा है. अब सीज़न 2 की समीरा आगे बढ़ती है और वो कैसे फिगर आउट करती है लाइफ अपनी आगे, वो कॉम्प्लेक्सिटीज़ भी जैसे कहें तो सब में होती है कहीं ना कहीं. सो जैसे विक्रांत ने कहा, अगेन इट्स अ वेरी रिलेटेबल शो, आप हर कैरेक्टर से रिलेट करेंगे. तो आई थिंक मी एंड विक्रांत, एटलीस्ट आई टॉक फॉर माई सेल्फ, आई डू रिलेट टू समीरा. ओके, लास्ट वीक कोई एक टिप्स देना चाहिए जो दर्शक जो देख रहे हैं उनको, क्या कहना चाहेंगे रिलेशनशिप के ऊपर? यार मैं तो सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, क्योंकि अभी जैसे मैंने थोड़ी देर पहले आपसे कहा कि यू नो कई बार ये होता है कि हम पीछे मुड़ के कुछ ऐसी चीज़ हमने जो की होती है ज़िंदगी में, मुड़ के देखते हैं. एज एक्टर्स भी हमने जो 5 साल पहले काम किया है वो मुड़ के देखते हैं तो ऐसा लगता है ये क्या किया हमने, जबकि लोग उस वक्त लोगों ने बहुत तारीफ़ की होती है. तो वो एक जनरल प्रोग्रेशन है. आई थिंक हमें हार्ट ब्रेक्स को, जो भी डाउनर्स होते हैं ज़िंदगी में, हमें उन चीज़ को इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए, बिकॉज देर इज़ ऑलवेज सूरज अगले दिन ज़रूर उगता है. वो एक साइकिल है जो दुनिया का दस्तूर है, हज़ारों साल से जो चलता आ रहा है वो होना ही होना है. तो हमें स्पेशली क्योंकि हम दिल की बात कर रहे हैं, सो जिन लोगों के दिल टूटे हैं या जो लोग कहीं ना कहीं ऐसा सोचते हैं कि इस इंसान पर्टिकुलर इंसान के बिना मेरी कोई वर्थ नहीं है, आई थिंक यू हैव टू लुक बियॉन्ड योर सेल्फ, बियॉन्ड दैट एंड लुक विद इन योर सेल्फ, बिकॉज आई थिंक इफ जब तक आप खुद से प्यार नहीं करेंगे कोई आपसे प्यार नहीं कर पाएगा. आई थिंक यही कहना चाहूँगी कि हार्ट ब्रेक सबके साथ हुआ है, सबके साथ होता है. सो दैट्स नॉट द बी ऑल एंड एंड ऑल ऑफ इट. जस्ट रिमेंबर one thing, that this too shall pass. Any downer that happens in life, it's going to pass and there is going to be a new day. Like Vikrant said, suraj phir se ugega. So bas yahi kehna chahungi ki just be connected to yourself, apne aap ki sachai ko jano aur sachai se zindagi jiyo. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.